सावधान प्रबल बेगरे माड़ी आसुछि झड़ वर्षा पवन। तुहाकु तुहा वज्रपात सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। बार घंटे अवपात्र रूप नेब लघुचाप ओडिशा को प्रबल वर्षा संभावना। अनेक जिला को चेतावनी जारी कला पाणीपाग विभाग, रुहंतु सतर्क। सावधान ओडिशा, भयंकर बेगरे माड़ी आसुछि झड़ पवन आउ वर्षा। बात्या सिना हेबनी किंतु बात्या समान पवन बहिब आउ जनजीवन को अस्तव्यस्त करि पकाइब। ओडिशा रे अनेक जिले में आज प्रबल वर्षा आशंका करा जाउछि, तेणु ता आगरु सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। कहबा पई गले 2 दिनर विरति पर पुणी ओडिशा को भसाइबा पई आसुछि आउ एक बड़ लघुचाप। पश्चिमबंग बांग्लादेश उपकूल निकट में थिबा एही लघुचाप आसंता 12 रु 24 घंटा मध्य अवपात्र रूप नेबार आशंका करा जाउछि। एहारी प्रभाव में ओडिशार अनेक अंचल में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबा सह राज्य में अनेक स्थान में अत्यंत प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेणु एवं झड़ वर्षा को नहीं सतर्क रहिबा पई पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछि। तेबे आज केन्दुझर जिलार अनेक स्थान में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षरु रेड अलर्ट जारी करा जायछि। ठीक सेमिति मयूरभंज, बालेश्वर, कटक, जाजपुर, देवगढ़, ढेंकानाल, सुंदरगढ़, अनुगुल और केन्दुझर जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। ठीक सेमिति पुरी, जगतसिंहपुर, बलांगीर, सोनपुर, नयागढ़, खोर्धा, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बौद्ध और बरगढ़ को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। कहबा पई गले 16 तारीख पर्यंत ओडिशा उपकूल में समुद्र एवं अशांत रहिबार आशंका करा जाउछि। तेणु मत्स्यजीवी माननकु एही समय मध्य समुद्र भीतर को जिबा पई बारण करा जायछि। तेबे सृष्टि हेबाकु जाउथिबा लघुचाप प्रभाव रे एबे भी ओडिशार अनेक स्थान में तुहाकु तुहा वर्षा लागी रहिछि। तेबे आज राति पुणी वर्षार परिमाण आहुरी 2 गुणित हेब बा बढ़ी जिवो बोली आकलन करा जायछि। तेबे वर्तमान समय सारा ओडिशा रे वज्रपात घटी अनेक लोकंकर जीवन जाउथिबार खबर सामना को आसुछि। तेणु वज्रपात समय खोला आकाश तले किंबा गछ तले आश्रय न नहीं पक्का छात घर को चली जाबा पई परामर्श जारी करा जायछि। तेबे सबुठारु बड़ कथा हेउछि ओडिशा रे वर्तमान समय गोटे थर बन्या परिस्थिति सृष्टि होई सारिछि। एबे भी अनेक लोकंक पाखरे सरकारी साहाय्य पहुंची पारिनी, किंतु एबे विपद को आहुरी बढ़ाइबा पई पुणी थरे वर्षा माड़ी आसुछि। तेणु आगकू अधिक वर्षा हेले पुणी थरे बन्या परिस्थिति सृष्टि होई पारे बोली आशंका प्रकाश पाइछि। तेणु आगकू वर्षा हेबा आगरु सतर्क रुहंतु आउ निजकु निजे सुरक्षित रखंतु। ब्यूरो रिपोर्ट, आद्याशा लाइव।